अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी आप सब दोस्तों के। दोस्तों आपने देखा होगा कि अक्सर कबूतर इस तरह मुंह मुंह खोल के सांस लेता है, उसको सांस की प्रॉब्लम हो जाती है। ख़ास करके बरसात के मौसम में जिस तरह आप आजकल बारिशें वगैरह हो रही हैं, हब्स का मौसम है, तो उसमें अक्सर कबूतरों में इस तरह सांस का मसला आ सकता है। तो आज की वीडियो में हम आपके साथ एक आसान सा हल शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल का आइकन ज़रूर दबा दें। ये आप देख सकते हैं कि ये बच्चा मुंह खोल के सांस ले रहा है। तो इसके लिए मैं आपके साथ एक इंजेक्शन शेयर करता हूँ। ये एक सेकेंड जी, ये इंजेक्शन है टाइन 20 के नाम से। बेसिकली इसका फार्मूला जो है, इसको आप टाइलोसिन भी कह सकते हैं। ये आपको बआसानी जहाँ से जानवरों की अद्वियात दवाइयाँ वगैरह मिलती हैं, वहाँ से आपको बआसानी मिल जाएगा। तो चले मैं आपको इसका इस्तेमाल करने का भी तरीका बताता हूँ। दोस्त वीडियो को सुकून से और तसल्ली से एंड तक देखें। बहुत ही सिंपल तरीका है, ये आप देख सकते हैं जी। इसका बेसिकली इसका फार्मूला है टाइलोसिन। अगर आपने मार्केट से परचेज़ करना है तो आप उनको कहेंगे कि हमें टाइलोसिन का इंजेक्शन दे दें। तो चले मैं आपको इस्तेमाल करके भी दिखा देता हूँ। ये हम 1 सीसी की सिरिंज लेंगे, लेकिन हम इसमें सिर्फ 1 पॉइंट भरेंगे, यानी 0.1 सीसी सिरिंज में भरेंगे। मैं भी आपको भर के दिखा देता हूँ। इंजेक्शन जी, ये आप दोस्त देख सकते हैं कि हमने ये सिरिंज भर ली है 0.1 सीसी। ये हम इसको सीने में लगा देंगे, जिल्द के नीचे। तो चलें दोस्तों, हम दिखाते हैं कि ये कबूतर को हम किस तरह से ये इंजेक्शन लगाएंगे। तो दोस्तों इसको हमने एक डोज़ दे दी है। उम्मीद है कि इसको नेक्स्ट डोज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर कबूतर में ये मसला बरकरार है तो आप उसको अगले दिन एक बार फिर ये इंजेक्शन लगा सकते हैं। और जो दोस्त हमारी वीडियोस को फेसबुक पे देखते हैं, उनको मैं बताता चलूँ कि हमारी जो वीडियोस हैं वो ज़्यादातर यूट्यूब पे अपलोड होती हैं। इसलिए आप हमारी तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे ज़रूर तशरीफ़ लेके आएँ। और दोस्तों मेरी यही कोशिश रहती है कि जो कबूतरों में जो कॉमन प्रॉब्लम्स आती हैं ब्रीडिंग के हवाले से, बीमारियों के हवाले से, मेरी कोशिश होती है कि आप सब दोस्तों के साथ भी वो हाल शेयर करूं, इंफॉर्मेशन शेयर करूं। तो आप सब दोस्त भी हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो इस वीडियो के एंड पे आपको नज़र आ रहा होगा कि मैंने जो अंडों के हवाले से प्रॉब्लम है उसका लिंक शेयर किया। वो वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आप सब दोस्तों से मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफ़िज़।